क्या सच में किसी के याद करने से आती हैं हिचकियाँ या है कोई और कारण? देखो बड़े बुजुर्ग कहते हैं जब हमें कोई याद करता है तो हिचकी हिकअप आती है। बचपन से लेकर बड़े होने तक हर कोई इस पर विश्वास करता आया है, लेकिन क्या इस बात में सच्चाई है? जब कोई शख्स भूख से ज्यादा खाना खा लेता है तब उसके पेट में एक गैस बनना शुरू हो जाती है। इस गैस के कारण भी हिचकियाँ आने लगती हैं। ज्यादा मसालेदार और तीखा खाना खाने के चलते हिचकियाँ आ सकती हैं। शराब के अत्यधिक सेवन के कारण भी लोगों को हिचकियाँ होने लगती हैं। हिचकी को रोकने के लिए कुछ पल के लिए अपनी सांस को रोक लें। इससे आपके शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड एक्टिव रूप से बनी रहती है। ये डायाफ्राम ऐंठन को खत्म करने में मदद करेगा और ऐसे ही आपकी हिचकी रुक जाएंगी। आप अपनी जीभ को बाहर निकाल कर भी हिचकी रोक सकते हैं, लेकिन ऐसा मत करना, डॉग वाला लुक आएगा। जीभ को खींचने से आपके गले की मांसपेशियां उत्तेजित होती हैं और इसी तरह हिचकी रुक जाती हैं।